Today we will discuss about why the left ventricle is thicker than right ventricle. Assalamu alaikum, this is me Dr. Dika. Let's discuss. Did you know your left ventricle has a wall almost 3 times thicker than the right one? So let's see the basic anatomy. हम देखते हैं हार्ट की. हार्ट has 4 चैम्बर, 2 एट्रिया एंड 2 वेंट्रिकल. जो राइट वेंट्रिकल होता है उसको ब्लड को पंप करना होता है टूवर्ड्स दी लंग्स, जिसको आप पल्मोनरी सर्कुलेशन कहोगे, और लेफ्ट वाले को टूवर्ड्स दी होल बॉडी, जिसको आप सिस्टेमिक सर्कुलेशन कहोगे. लंग्स के अंदर हमारे पास लो प्रेशर होता है 25 हमारे पास मिलीमीटर्स ऑफ मरकरी होता है, और हमारे पास बॉडी के अंदर जो है फॉर हाई प्रेशर होता है 120 मिलीमीटर्स ऑफ मरकरी होता है. ठीक है. टू पुश द ब्लड टू ऑल द टिश्यू, हमारा जो लेफ्ट वेंट्रिकल होता है उसको ज़्यादा फोर्स चाहिए होती है. मोर फोर्स थिकर मस्कुलर वॉल होती है 7.5 सेंटीमीटर की हमारे पास होती है लेफ्ट वेंट्रिकल की, और राइट वेंट्रिकल की होती है 0.5 सेंटीमीटर. अगर हम क्लिनिकल नोट्स पे बात करें, अगर प्रेशर हमारी बॉडी में ज़्यादा होगा तो उसको आप हाइपर वेंटिलेशन भी बोल सकते हो. अगर लेफ़्ट वेंट्रिकल की नॉर्मल से ज़्यादा थिकनेस होगी तो उसको आप लेफ़्ट वेंट्रिकल हाइपरट्रॉफी या LVH भी बोलते हो, जो हार्ट फेलियर को लीड करता है. राइट वेंट्रिकल जो होता है वो बिल्ड फॉर द वॉल्यूम एंड लेफ्ट वेंट्रिकल इज़ बिल्ड फॉर द प्रेशर. डू लाइक एंड सब्सक्राइब माई चैनल एंड बेस्ट ऑफ लक फॉर योर एग्जाम्स.